नमस्कार, मैं वैशाली। मेरे इस टिप्स एंड ट्रिक्स चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं आपको सर्दी, खांसी, जुकाम, कोल्ड के लिए एक बहुत ही अच्छी आयुर्वेदिक दवा बताने जा रही हूँ। जैसे कि ठंड बहुत आ चुकी है, सर्दी, खांसी, जुकाम सबको हो रहे हैं, तो मैं आपको एक दवा बता रही हूँ। आयुर्वेदिक दवा है ये। इसका नाम है सीतोपलादी चूर्ण। ये बहुत ही अच्छी दवा है। और जो इसमें चीज़ें डली हुई हैं, हरी इलायची, पीपली, दालचीनी, मिश्री, वंशलोचन, ये ऐसी चीज़ें हैं जो हम आम मसालों में यूज़ करते हैं, जिसका हमारे शरीर पे कोई नुकसान नहीं पड़ता है, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ये कोई भी इसे ले सकता है। तो जब भी मुझे सर्दी, जुकाम, गले के इन्फेक्शन होते हैं, खांसी लग जाती है, तो मैं ये चूर्ण का ही यूज़ करती हूँ। ये बहुत ही फ़ायदेमंद है और इसका असर भी जल्दी से हो जाता है। और ये दिन में 2 बार लेना होता है। तो मैं आपको बताती हूँ कि सीतोपलादी चूर्ण को लिया किस तरह जाता है। इसे घी के साथ भी खाया जाता है, देसी शुद्ध घी है ये, और शहद के साथ भी लिया जाता है। मैं ज़्यादातर इसे शहद के साथ ही खाती हूँ। मुझे ये शहद सूट करता है और गले के लिए अच्छा भी होता है। अगर हमें खांसी होती है तो अगर हम शहद खाते हैं तो उसमें फ़ायदा करता है, इसलिए मैं शहद के साथ ही इसे लेती हूँ। तो जैसे बच्चों को हमें देना है ये चूर्ण, तो हम बिल्कुल थोड़ा सा लेंगे, 1 चुटकी, इतना सा हमें लेना होगा। और बड़ों के लिए लगभग आधा चम्मच इतना चूर्ण ले सकते हैं हम। तो मैं ये डाल दूंगी। और जैसे पहले कोई ट्राई करना चाहते हैं तो आधा भी ना ले, उससे भी कम ले सकते हैं। और अब मैं इसमें शहद डाल दूंगी। शहद तो आप लगभग 1 बड़ा चम्मच भर के भी ले सकते हैं, क्योंकि शहद से कोई नुकसान नहीं है। आप इसे उंगली से भी मिला सकते हैं या चम्मच से भी अच्छे से मिक्स कर लिए और चाटते जाइए इसे, ताकि वो आपकी जीभ में लगेगा, ज़बान में जाएगा। टेस्ट तो इसका बहुत अच्छा आता है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो जाता है, ये बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाता है ये। और इसे आपको एक दिन में 2 बार लेना है, सुबह और रात को सोने से पहले ले लीजिए। और जब भी आप लेते हैं इसको कम से कम आधे घंटे तक पानी ना पिए। ये देखिए ये अच्छे से तैयार हो गया, अब इसे ले सकते हैं। मैंने आपको चूर्ण खाने का तरीका शहद के साथ तो बताया ही है कि किस तरह से लेना है। आधा चम्मच बड़ों के लिए और बिल्कुल 1 चुटकी भर बच्चों के लिए लेना है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि घी के साथ इसे कैसे मिक्स करना है। मात्रा वही रहेगी, बच्चों के लिए एकदम थोड़ा सा लेना है हमें, 1 चुटकी, और बड़ों के लिए ये आधा चम्मच। तो मैं ये डाल देती हूँ और इसमें अब घी डाल दूँगी। जैसे कुछ लोग खांसी, सर्दी में घी नहीं खाते, तो और कुछ ऐसे भी होते हैं जो शहद नहीं खाते, तो जिसको जो सूट करता है वो उसके साथ ले सकते हैं। ये देखिए अच्छे से मिक्स करना है इसे। और ये ध्यान रखना है कि जब भी हम इसे खाएंगे तो कम से कम आधा घंटा हम पानी ना पिए। देखिए अच्छे से मिक्स कर लिया है। ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है ये। और इसी तरह से हमको मिक्स करके इसे लेना है। दिन में 2 बार, रात को सोने से पहले। ये देखिए मैंने आपको दोनों तरीके से बता दिया है। मुझे अभी सर्दी, खांसी, जुकाम काफ़ी हुआ था और मैंने ये 2 से 3 दिन लिया और मेरी खांसी, सर्दी, गले का इन्फेक्शन दूर हो गया। इसलिए मैं आपको ये बता रही हूँ। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिए, क्योंकि इसमें जो चीज़ें डली है इससे आपके बॉडी को कोई भी नुकसान नहीं है। नहीं तो आप इसे डॉक्टर की सलाह से ले सकते हैं। मैंने आपको शहद के साथ और घी के साथ, दोनों के साथ सीतोपलादी चूर्ण खाना है वो आपको बता दिया है। अगर आपको मेरी ये सलाह अच्छी लगी तो आप ज़रूर ट्राई करके देखिए, आपको फ़ायदा ज़रूर होगा। क्योंकि मुझे सर्दी खांसी हुई थी, मुझे बहुत ही फ़ायदा हुआ, मेरे घर में सबको ही फ़ायदा हुआ। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ भी शेयर करूँ। ज़रूरी नहीं है कि आप ये दिव्य का ही लें, और भी कंपनी के आते होंगे तो आप इसे ले सकते हैं। तो अगर आपको मेरी ये टिप्स एंड ट्रिक्स अच्छी लगी हो तो मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। धन्यवाद।